क्या आप जानते हैं, ज्यादा खर्राटे लेना हार्ट अटैक का संकेत हो सकता है। देखिए और दूसरों को भी बताइए। क्या आप भी खर्राटे लेते हैं? तो ये जानना जरूरी है। रिसर्च के मुताबिक ज्यादा खर्राटे लेने वालों में हार्ट अटैक का खतरा 34% ज्यादा होता है। अगर आपकी फैमिली में भी कोई खर्राटे लेता है तो इस वीडियो को शेयर जरूर करना। नेक्स्ट पार्ट में इसके क्या उपाय होते और क्या होते हैं घरेलू उपाय बताएंगे।